सो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू माय वीडियो और आज एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। काफ़ी लंबे टाइम के बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूं और बना भी रहा हूं। तो आज हम बाइक की सर्विस के लिए जा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ गई है जो मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए मैं वो चीज़ बता रहा हूँ और आगे बढ़ते हैं वीडियो में। सो ये रही हमारी बाइक, 3 साल कंप्लीट हो चुके हैं, नए टायर लग चुके हैं। मिसिलिन के स्ट्रीट पायलट 2 उसका वीडियो मैंने नहीं डाला, लेकिन काफ़ी अच्छे ये टायर है और पूरा मॉडिफिकेशन वगैरह था वो मैंने निकाल दिया है। जो DRS पे रैप वगैरह करवाया था वो निकाल दिया है और काफ़ी नई जैसी दिख रही है, लेकिन गंदी है बाइक। आप देख सकते हो पूरी गंदी हो चुकी है क्योंकि रास्ते थोड़े ख़राब है हमारे यहाँ, तो पूरी बिगड़ चुकी है और चैन सेट पूरा घिस चुका है। आप देख सकते हो इसके केस निकल आए हैं। तो अभी तो वैसे मैं चला लूँगा क्योंकि 2000 के आसपास का तो ये चैन सेट आता है और ब्रेक बेल्ट वगैरह तो काफ़ी सही है। और ये वाला पार्ट मेरे से टूट गया था तो वो मैंने नया डलवा दिया। वो भी छोटे छोटे जो वीडियोस है वो मैं अभी नहीं डाला है। और पीछे का जो टायर है वो कुछ ऐसा है, इसका मैं रिव्यू दे दूँगा नो डाउट, लेकिन देख सकते हो कुछ ऐसी हालत हो रखी है। और जो मेन प्रॉब्लम है वो ये है कि मेरी बाइक में जो टैपेट है वो नॉइज़ कर रहे थे, तो मैंने काम करवाया था लेकिन ठीक तरीके से हुआ नहीं। और इधर आप देख सकते हो पूरा जो हेड से ऑयल है वो नीचे गिर रहा है। उस साइड भी दिखा देता हूँ मैं, ये आप देख सकते हो ये पूरा ऑयल है। हम 80-90 चलते हैं तब प्रेशर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है ऑयल का, तब ये जो हमारा ऑयल है वो निकल आता है। आप इधर देख ही सकते हो, मैं फ़ोटो वीडियो पे अटैच कर दूंगा। और भी करते हैं कंटिन्यूस वीडियो को। और काफ़ी हालत ख़राब हो रखी है। किलोमीटर भी वैसे मैं दिखा देता हूँ कि कितना घूमे है बाइक। ओके, सो ये ट्रिप F है, आप देख सकते हो अभी 27 के आसपास घूमे हैं, 27,705 के आसपास। मतलब कि 3 साल में इतनी घूमे हैं, लेकिन बाइक की कंडीशन थोड़ी ख़राब हो रखी है, सर्विसिंग अच्छी नहीं हुई है। तो चलते अभी करवाते हैं दूसरे सर्विस सेंटर पे, ट्राई करते हैं कि कैसा हमारा बाइक सर्विस होता है। सेम डे मिल जाएगा ऐसा मुझे लग रहा है, लेकिन देखते हैं। अभी काफ़ी दूर से अभी मैं जा रहा हूँ सर्विस करवाने के लिए। स्पेशल तो वैसे टैपेट के लिए ही था, लेकिन सर्विस भी करवा लेंगे। तो फाइनली गाइस हमारी MT-15 का जो हमारा काम था वो कंप्लीट हो चुका है। और थोड़ी सी वैसे राइड वगैरह की मैंने आज, और थोड़ा सा आप देख सकते हो हमारे नए हेलमेट में माउंटिंग वगैरह भी वैसे मैंने लगा दिया है। ये रहा हमारा नया हेलमेट और इस पर मैंने ब्लू आर्मर का वो लगाया है, चीन माउंट। तो अभी बाइक के बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ कि हमने जो काम करवाया उसकी लेबर और जो मटेरियल वगैरह लगा है वो अभी आप देख सकते हो। इधर हमारा जो लीकेजिंग का जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से 100% वो निकल गया है। जो प्रॉब्लम था वो सॉर्ट आउट हो चुका है। आप देख सकते हो कि पहले मैंने आपको दिखाया उस तरीके से इधर पे काफ़ी ज़्यादा लीकेजिंग वगैरह था, ऑयल है वो लीक हो रहा था। 100 के प्लस 80-90 में चल रहा था तो ऑयल लीक हो रहा था, लेकिन अभी मैं 100 प्लस भी जाता हूँ फिर भी इधर पे नॉर्मल सा भी इधर ऑयल है वो लीक नहीं हो रहा है। पूरा इस तरीके से बिल्कुल ही नया हो चुका है। थोड़ा सा गंदगी है वो इधर है, डस्ट वगैरह चिपक चुका है ऑयल की वजह से। तो अभी मैं आपको जो हमारा लेबर वगैरह है, जो मटेरियल वगैरह लगा है उसके बारे में बता दूँ कि इतने ये छोटे से काम में हमारा कितना खर्चा लगता है। मैं पूरा दिन उधर सर्विस वर्कशॉप पे बैठा रहा था और मैं आपको बिल वगैरह दिखाता हूँ कि कितना खर्चा हुआ था टोटल। तो अभी मेरे पास बिल वगैरह भी है तो वो आपको दिखाता हूँ निकाल के। इंजन ऑयल भी वैसे कम हो गया था तो मैंने इंजन ऑयल भी टॉप अप करवा लिया है, मतलब कि पूरा चेंज करवा लिया है। तो ये रहा हमारा बिल। इधर आप देख सकते हो कि हमारा 250 रुपये का जो वो हेड कवर पे लगता है ऑयल सील वो है। और ऑयल भी वैसे मैंने
चेंज ही करवा लाया है, क्योंकि थोड़ा सा लीकेज वगैरह हो गया था तो कम हो गया था, तो पूरा वैसे मैंने चेंज ही करवा लाया है। और जो लेबर चार्ज है वो 100 रुपये लगी है, तो हमारा जो बिल है वो 880 रुपीज़ के आसपास बना है, 800 रुपये के आसपास। तो ये कुछ है, काफ़ी ज़्यादा वैसे मुझे बैठना पड़ा था और 100% काम मेरा हो गया था। तो अभी चलते हैं घर की ओर, निकलते हैं और वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सेफ राइड एंड सेफ राइड। Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm